डायरी फार्म की शुरुआत कैसे करें? अगर आप 10 पशुओं के साथ डायरी फार्मिंग बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना होगा। इसके लिए आपको 10 फीट बाय 50 फुट की जगह चाहिए। अगर आप किसान हैं और आपके पास अपनी खेत है तो आपका यह खर्च बच जाएगा। डायरी फार्म के ऊपर शेड बनाने में आपको 40,000 से 50,000 तक का खर्च करना पड़ेगा।